ये है वो फिक्सचर एक्चुअल जिस पे काम करना है। ये 5/4 का है, मतलब 5/2 का 2 है। ये एक, ये 2, 5/2 का 2 है। इसको अगर नीचे से देखें तो ऐसा है नीचे से, और यही वो नॉच है जिस पे हमें होल मारना है बाहर से, इधर से, बाहर से। तो यही नॉच जो है, मतलब इधर होल का पोजीशन है। तो ऐसे इसमें जैसे दिख रहा है, इधर 1 है, इधर 2 है, फिर वापस इधर 3 है, इधर 4 है, ये 5वां, 6वां, 7वां, 8वां, 9वां और 10वां, यानी 5/2 है। ऑब्वियसली 5 5 2 2, इसलिए टोटल 10 होल मारना है इसमें। तो ऐसे कर करके टोटल 5 होल बाई 8 होल तक मैक्सिमम हो सकता है। अभी मैं 5 होल बाई 4 होल तक दिखाया था आपको, तो मैक्सिमम 5 होल बाई 8 होल हो सकता है। और ऐसा करके करके वो दीवार बनाते एक के बाजू में एक रखते हैं। आपको दिखाता हूँ कैसे रखते हैं। ऐसे करके उसको एक के साइड में एक लाते हैं, और हमारा जो होल रहेगा वो होल के बीच में इधर एक डॉयल टाइप कुछ डालते हैं। वो ये डॉयल डालने से क्या होगा, उधर वो एक के साथ दूसरा जुड़ जाएगा, एक जगह पे, दूसरे जगह पे और तीसरे जगह पे। ऐसा एक के साथ दूसरा जुड़ के ऐसे करके करके एक वॉल बनेगा, ऐसे करके करके एक वॉल बनेगा, लंबा सा वॉल बनेगा। तो हमारा होल जो है साइडवेज है और अंदर से नहीं है, ऐसे बाहर से है, ऐसे बाहर से, इस तरफ से होल मारना है, बाहर से। थैंक यू।